अगर वॉशिंग मशीन में से धड़-धड़, खटखट, पट-पट या किर्र-पिर्र किसी भी तरह की आवाज़ आती है, तो इसका मतलब सिर्फ़ एक ही होता है कि आपको उसका गियर बॉक्स बदलना है। क्योंकि वॉशिंग मशीन के अंदर कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं होती जो कि खोल के उसके अंदर रिपेयरिंग कर सकें। जो इसके मेजर पार्ट्स होते हैं वो बदले ही जाते हैं। तो गियर बॉक्स एक मेजर पार्ट है और साथ ही मोटर एक मेजर पार्ट है। इसके अलावा तार कहीं से टूट जाता है तो उसकी रिपेयरिंग हो सकती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी आवाज़ तब आती है जब गियर बॉक्स ख़राब हो चुका होता है या ख़राब होने वाला होता है, तो इसलिए आवाज़ आती है। तो यहाँ पर इस जो वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स ख़राब हो गया था, हालांकि बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं हुआ था, लेकिन बहुत तेज़ आवाज़ आती थी और जितना ज़्यादा कपड़े डाले जाते थे उतनी ज़्यादा आवाज़ आती थी। तो यहाँ पर हमने बदला है। किस तरीके से बदला है, क्या होता है गियर बॉक्स, ये सारी चीज़ देखिए। ये देखिए गियर बॉक्स है, तो ये नया हम ले आए हैं और गियर बॉक्स सभी वॉशिंग मशीन का अलग अलग साइज में आता है। तो अगर आपको ख़रीदना है तो आप अपना गियर बॉक्स निकाल लें और इसको उसको जाके दिखाएं, तभी ख़रीद के लाएं। क्योंकि इसमें बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं और बहुत सारी कंपनियां होती हैं। अगर आप किसी दूसरे का ले आएंगे या ऑनलाइन मंगवा लेंगे तो हो सके तो वो फिट भी ना हो, क्योंकि थोड़ा सा भी फिट नहीं होगा तो पानी चूने लगेगा नीचे से, चाहे उसकी लीकेज हो जाएगी, चाहे गियर बॉक्स ये ख़राब हो जाएगा कुछ दिनों में। तो कैसे करना है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, और कितने रुपए में ये मैंने बनाया है ये भी मैं आपको बताता हूँ। मैंने एक कूलर में केवल वो घास बदलने की लगा दी थी एक बार मैं लाया घास खरीद के, बहुत पहले जब शुरू शुरू में। तो मैंने बस यही बताई कि घास मार्केट में ये 450 रुपये से लेके 650, 750, 800 रुपये तक का मिल जाता है। और अलग अलग कंपनियां, बहुत सारी कंपनियां इसमें, और कुछ ब्रांडेड कंपनियां हैं, अधिकतर वैसे और न्यू कंपनियां हैं। मैंने कहा चलो सर, ये कुछ लोग तो, बहुत से लोग सर्च करते हैं ना, हाँ क्यों नहीं करते। जो पहली बार कूलर लेके आते हैं कैसे लगाऊंगा घास, तो काफ़ी चली गई। बहुत से लोगों को कुछ नहीं पता होता। ये गिराली कट जाती है। तो कटी हुई है इसमें। हाँ ये गिराली कट जाती है, ये 4 गिराली इसमें होती है अंदर। हाँ वो देखो, ठीक। 4 प्लस प्लस ये है गिराली 5वीं। प्लस 6ठी गिराली ये है ऊपर। और इन सब में मोबिल मोबिल लगा रहता है। हाँ ग्रीस तो ये तो रमा के लिए ही होता है।